खांसी में क्या इस्तेमाल करें, बलगम कैसे खत्म हो, जो नफ्स तंगी हो जाती है, सीने में जकड़न हो जाती है, इसका हल क्या है? इसके लिए जो होम रेमेडीज हम बताते चले आ रहे हैं उसमें एक बहुत आसान मेथड है। अगर उसको आप अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें कि वो आम पानी आप ले लें और उसको बॉयल करें, उसकी जो भाप है इसको हम इनहेलेशन कहते हैं। ये भाप लेना 10-15 मिनट सुबह शाम, जब आपको खांसी, नफ्स तंगी हो रही हो, एलर्जी हो रही हो, नजला हो रहा हो, कुछ भी ना डालें, सिर्फ पानी की अगर आप भाप लेना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह आपको किसी मेडिसिन की जरूरत नहीं पड़ेगी।